मिस्टर प्लग जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है मिस्टर प्लग जी। जहाँ पे होंगे आप प्लीज 1 मिनट समय निकालिए और कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपका भाभी बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं प्लग जी, आप प्लीज 1 मिनट समय निकालिए और जल्दी ही बात कर लीजिए। जहाँ भी होंगे आप 1 मिनट समय निकाल के भाभी से बात कर लीजिए। किसी कॉल अर्जेंट होगा, प्लीज 1 मिनट समय निकालिए और जल्दी ही भाभी से बात कर लीजिए। कहाँ है प्लग जी? अब 1 मिनट समय जल्दी निकाल कर आप जल्दी बात कर दे, भाभी बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं।